बकचोदी मत कर लौड़े। बकचोदी मत कर लौड़े। बहन चोद। क्या? ये क्या पकड़ रहे हो मादरचोद? रुक, पकड़ मादरचोद, पकड़ भोसड़ी, पकड़ ले बहन के लौड़े की। रुक तेरी बहन, ले मादरचोद, ये पकड़ बहन के लौड़े, मादरचोद अभिजीत पकड़। एक गांड पे रैप्टा मारा ना, सड़क पे हकता फिरेगा। गाली भैया, मेरा मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई यार। क्या कर रहा है, क्या कर रहा है? क्यों रे मादरचोद? दंड पकड़ के तराजू की तरह उठाऊंगा ना, तो ये बकचोदी नहीं करेगा, तू समझे? निकल जाओ मेरे लौड़े के सामने से इसी वक्त।